ऐसी फेमस फिल्मों के साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं जानकर आपके उड़ जाएंगे तोते। और लास्ट वाली चीज तो सच में चौंका देने वाली है। फिल्मों में जब आशिक और आशिकी मिलते हैं फिर अचानक से बारिश का सीन होने लगता है तो उसे देखकर आप यही सोचते होंगे ये रियल बारिश की आवाज होगी, लेकिन असल में वो जलती हुई सब्जी की आवाज रहती है। नेक्स्ट, फिल्मों में जब फाइट सीन होते हैं आशिकी के लिए तो उसमें आपको हड्डियां टूटते हुए जरूर सुनाई दी होगी, पर असल में वो बस क्रैकल यानी अजवाइन तोड़ने की आवाज रहती है। नेक्स्ट, जॉम्बी मूवी में जब जॉम्बी किसी को खाते हैं तो उस समय की आवाज आती है। उस आवाज को बनाने के लिए टमाटो को कुछ इस तरह से खाना पड़ता है।